पशु आहार। ये है खल। सही है ऐसी, ऐसी ठीक है। गंगा पशु आहार पशु आहार क्या है सर? यू आ रही है खल जली हुई, ये खल जली हुई है, सो बिगड़ रही है इसकी, है जली हुई है। मशीन ओवर हीट हो रही है, खल की सो बिगड़ रही है, ऐसे मालूम पड़ता है जैसे घस्सा मार के आ रही हो, ऐसे ये खल खराब हो बिगाड़ रही है मशीन।